हेलो आए तोरा 3 दिन से इंतजार कर रहे हैं, कहाँ चल गए थे आए? कहाँ चल गए हो? देखो तो पेट आर पूरा सूख गेल है। तोरा खाए ला नहीं दे है? कनिया घर से भगा दे है? खाए नहीं दे है? पूरा सूख गेल है। देखो तो गोरा गोरा में पूरा एक मैला लागल नहलो है ना, मिंटर में नहलो ना। खा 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 ना, पहले खा लो तब हाथ मिल जाए, पहले खा लो। अस्थिर से कहिए दांत टूट जाए तो कनी कारगर है, अभी छानबे के लिए गरम में धीरे धीरे खा।